हाय गाइस। आज दोस्तों दिल्ली में रहे रहे हो गया हमको 10-12 दिन। तो दोस्तों यहाँ का पानी पीते पीते हमारा गड़बड़ हो गया तबीयत। सर बहुत दुख रहा है और दर्द बुखार बहुत ज़्यादा है। इसीलिए दोस्तों ये दोस्तों गर्म किए हैं। बहुत ज़्यादा बुखार है और ये दवा लिए हैं। ये देखिए दोस्तों दवा इतना ज़्यादा ये लिए हैं। दवा नहीं लगता है, लेकिन इस समय इधर का हमको हालत हमारा गड़बड़, इसीलिए दवाई ले रहे हैं। अच्छा नहीं लग रहा है। और ये देखिए कितना दवा लिए हैं। ये पूरा तबीयत सही है नहीं। इधर का पानी हमको सूट ही नहीं कर रहा है दोस्तों, क्या करें। देखते हैं गाड़ी हमारा कब तक बनता है। बन जाएगा तो अच्छा ही रहेगा। बहुत तबीयत गड़बड़ है।